तो हम आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। यहाँ पे हम एक इम्पोर्टेंट बात देखने वाले हैं। जो जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग चल रही है उसमें लोगों में बहुत से डाउट हैं। कुछ लोग गलत वर्ड टाइप कर रहे हैं तो वो पूछ रहे हैं क्या गलत वर्ड टाइप हो गए तो क्या फेल तो नहीं हो जाएंगे। ऐसा कुछ तो नहीं है। मतलब 100% एक्यूरेसी तो नहीं चाहिए, 95% एक्यूरेसी तो नहीं चाहिए। इन सब बातों को यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि जो लोग टाइपिंग देकर आ चुके हैं जिनकी 30 वर्ड पर मिनट और सीपीएम में दिखा रहा है 146 147, वो लोग पूछ रहे हैं कि क्या मैं फेल तो नहीं हूँ, क्योंकि 150 सीपीएम होना चाहिए तब 30 वर्ड पर मिनट होता है। और हिंदी में अगर बात करें, हिंदी में 125 सीपीएम होना चाहिए तो आप जो है 25 वर्ड पर मिनट होगा। तो इस हिसाब से लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या मैं फेल तो नहीं हो जाऊंगा। तो इन सभी सवालों के यहाँ पे जवाब लेकर आया हूँ। मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, जो आयोग का नोटिफिकेशन आया था उसमें कहीं भी एक्यूरेसी का जिक्र नहीं है। मगर मैं बता दूँ आपको, कहीं भी एक्यूरेसी का जिक्र नहीं है, क्योंकि उन्होंने कहा है हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट और इंग्लिश में जो है 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। ठीक है। और वहाँ जो टाइपिंग होती है वो उनके सॉफ्टवेयर पर होती है और उसमें कोई दशमलव में वर्ड पर मिनट नहीं लिख के आता है। जैसे हो गया 28.33 वर्ड पर मिनट, ऐसा कुछ नहीं लिख के आता। टोटल लिखेगा 29 ही या 28 ही या 30 ही, ऐसे लिख के आता है। तो उनका जो सॉफ्टवेयर है उसमें जो किया गया है उसमें इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि जितनी भी वर्ड अगर आप टाइप करते हैं, जैसे अगर जो 0.5 के नीचे रहता है, जैसे 29.4 वर्ड पर मिनट हुआ तो ये आपको 29 दिखाएगा। अगर 29.6 वर्ड पर मिनट हुआ तो ये 30 दिखाएगा। इसी तरीके से है। और यहाँ पे अगर सीपीएम में बात करें तो 146 सीपीएम के ऊपर जितना दिखाएगा उनको 30 दिखाएगा। 145 वालों को 25 कर देगा, 29 कर देगा। इस तरीके से यहाँ पे इनका जो सॉफ्टवेयर है डिज़ाइन किया गया। अगर हिंदी में बात करें तो हिंदी में भी इसी तरीके से है। इसमें 121 सीपीएम अगर होता है आपका तो 25 वर्ड पर मिनट दिखाएगा। ठीक है। अगर 120 हो जाता है तो यहाँ पे आपका 24 वर्ड पर मिनट दिखाएगा। तो ये सब दिक्कतें जो आप लोगों को सामने आ रही हैं, तो यही है कि 5 वर्ड की 5 लेटर सीपीएम की आपको दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और मैं बता दूं आपको, जो यहाँ पे आपकी जो आयोग ने कहा है उसने ये कहा है कि आप चाहे जितनी आप गलतियाँ करें या कुछ करें, उसने गलतियाँ के लिए मेंशन नहीं किया है। मगर जो वहाँ पे आपसे स्पीड मांगी गई है इंग्लिश के लिए और हिंदी के लिए 25-30 मांगी गई है, तो आपको इतनी स्पीड लानी है। और जो वहाँ स्पीड लिख के आती है आपके रॉन्ग वर्ड को काट कर लिखी जाती है। जो गलत वर्ड टाइप करते हैं आप, रॉन्ग वर्ड को काट दिया जाता है, उसके बाद सही वर्ड को नेट स्पीड वहाँ पे दिखाई जाती है। तो अगर आपकी स्क्रीन पे 25 वर्ड या 30 वर्ड पर मिनट दिखा रहा है, इंग्लिश में 30, हिंदी में 25, तो आप 100% सेफ़ हैं। आपको आयोग फेल नहीं करेगा। ठीक है। और जो लोग गलतियाँ करके टाइपिंग किए हैं तो मैं उनसे भी यही कहना चाहूँगा, गलतियाँ ज़्यादा की हैं कोई बात नहीं, मगर वो गलतियों को कैलकुलेट करता ही नहीं है सॉफ्टवेयर जो है। क्योंकि गलतियों को अगर कैलकुलेट करेगा तो उसके बाद ओरिजिनल स्पीड भी अलग दिखाता, गलतियों वाली दिखाता और ओरिजिनल दिखाता, दोनों दिखाता। तो इसलिए मैं आपसे कह सकता हूँ कि आपकी अगर स्क्रीन पे 25 वर्ड इंग्लिश हिंदी 25 वर्ड हिंदी और इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट स्पीड दिखा रहा है तो आप पास हैं और आप फेल नहीं होंगे। ठीक है। तो ये जानकारी मैंने आपको दे दी है। अब मुझे लगता कि इससे संबंधित कमेंट नहीं आएंगे हमारे चैनल पे। और भी कोई क्वेरी रहती है अगर आपकी तो आप हमें कमेंट करें, हम ज़रूर आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है। तो मिलते हैं इसी वीडियो के से अलविदा लेते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। और अगर आपकी टाइपिंग निकल गई है तो आगे की रणनीति बनाइए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप तैयार रहिए। ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।